हेलो गाइस, मैंने इनके यहाँ से पीसी परचेज़ किया है। 1.5 लाख रुपए का पीसी है और मेरे को इनके इंस्टाग्राम और यूट्यूब से पता चला था इनके बारे में। और आपको कैसा लगा? काफ़ी अच्छी सर्विसेज है और प्रोडक्ट भी बहुत अच्छे हैं। ओके, अगली बार आएंगे आप? बिल्कुल। थैंक यू भैया।